तुम मजाक उड़ा रहे हो यार। नहीं अब्बू ही नहीं। मैं मतलब इसलिए आया था कि जंगल में आके तुम्हारे साथ फीलिंग। नहीं अब्बू। कुछ कहा तो सरक डिफरेंट ही रहता है भाई, थोड़ा सा डरावना रहता है यहाँ का। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं कैंपिंग करने के लिए फिर से जंगल में, और अब की बार हमारे साथ में नया भाई अब्बू भाई आए हैं, और अब्बू भाई का एक्सपीरियंस देखते हैं क्या रहता है कैंपिंग वीडियो में। टुडे आई एम वेरी एक्साइटेड। हेलो भाइयों, हमारे अब्बू भाई सौरभ भाई तो आते रहते हैं, राहुल भाई भी आता रहता है, अपना अब्बू भाई नया आया है आज कैंपिंग में, और अब्बू भाई को बढ़िया एक्साइटेड है। अब्बू भाई अभी बोला ही है, अब्बू भाई ने क्या बोला था अब्बू भाई? टुडे आई एम वेरी एक्साइटेड। वेरी एक्साइटेड। थोड़ा सा इंग्लिश भाई सीख रहा है तो बोल देता है थोड़ी थोड़ी। वी विल डू लॉट्स ऑफ फन। ओ माय गॉड, ओ अब्बू भाई एंजॉय माय वीडियो। सीखना है, इसी के सिखा। भाई पूरा पतझड़ चालू हो गया है जंगल में, तो अभी आप देख ही सकते हैं कैसे हाल हो रखे हैं, हर जगह पत्ते ही पत्ते झड़े हुए हैं। अभी थोड़ी सी गर्मी हमको लगने लगी है और रात में भी ठंड लगने वाली है। जैसे यहाँ भी लगा सकते हैं अपन लोग कैंप, यहाँ लगा ले क्या? ये लोकेशन थोड़ी बढ़िया लग रही है ना, यहाँ पे थोड़ी सफाई भी है, और यहाँ पे बढ़िया एक ग्राउंड भी दिख रहा है, थोड़ा सा पीछे से व्यू भी अच्छा आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों अपना कैंप यहाँ पे लगाते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा जानवरों की दिक्कत कम रहेगी। मैं बोलने वाला था लेकिन उसका डर नहीं रहेगा। हाँ कम रहेगा। मेरा स्टोन को स्ट्रेट कर दो। अच्छा स्टोन्स को हटा दें, ठीक है ब्रो। पत्थर हटा लो सही में ही। चल लाना भूल रहे यार, बढ़िया बैठ जाते थे उस पे। भाई हम लोगों का कैंप लग चुका है, अभी लकड़ियों की व्यवस्था करते हैं बढ़िया, और बोनफायर करते हैं, जिससे अभी थोड़ी देर बाद जो ठंड लगने वाली है ना उसमें राहत मिलेगी। अपन लोग लकड़ी इकट्ठी कर लेते हैं 7 बजे जाने ताकि हमारे भाई लोग ने लकड़ी इकट्ठी तो कर ली है। अब्बू भाई के पास बढ़िया बड़ी लकड़ी है, और थोड़ी सी लकड़ियाँ और हो जाए तो बढ़िया मजा आएगा। चलो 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 चलो। क्या दुर्घटना हो जाती है अब्बू भाई? भयंकर वाला पतझड़ हो गया यार।
मज़ा तो यार बरसात में ही आता है यार, जब पानी गिरता है बढ़िया कैंप के ऊपर, क्या मज़ा आता है भाई। भाई शाम के टाइम बहुत बढ़िया व्यू होता है यहाँ का, बहुत प्यारा व्यू लग कितना प्यारा लग रहा है, बढ़िया सनलाइट आती है बढ़िया कैंप के ऊपर, सनसेट देखने को मिल रहा है इस टाइम पे। हाँ तो वो भी कितना प्यारा व्यू आ रहा है। थोड़े से अपन ऊपर हैं भाई पहाड़ के, वो कुछ उठाओ ना यार, इसको साफ कर दे थोड़ा अंदर से। तो सब अब तक आगे जाने की व्यवस्था करते हैं क्योंकि ठंडी बढ़ने वाली है। बढ़िया मस्त ऐसा सनसेट काफी टाइम बाद देखने को मिला। हाँ भाई अपन ऊपर आ गए ना पहाड़ के ऊपर, तो काफी अच्छा व्यू लग रहा है। मैं तो ये बहुत ही टाइम बाद देख रहा हूँ। उठाओ ना वो रेड बाइक। हमारे भाई सौरभ भाई बढ़िया पत्थरों की व्यवस्था कर रहे हैं। सौरभ भाई का बोलना है बोनफायर के ऊपर ही अपन चाय में बनाएंगे, लेकिन भाई गैस के ऊपर ही बनाएंगे यार, पूरे बर्तन काले पड़ जाते हैं फिर। शाम सी हो गई है, अब चाय बना लेते हैं, थोड़ी सी एनर्जी आ जाएगी शरीर में। टंकी कहाँ है? टंकी यहीं तो डाली थी मैंने। गैस टंकी देखिए रब्बू, इसमें पड़ी है। भाई इसका एक पैर टूट गया है, कितना भयंकर हिल रहा है, देख रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ इसको इस पर दे। हो जाएगा। थोड़ी तीखी करना। फीकी करना है, तीखी तीखी। हल्की हल्की ठंडा पे मेरे हिसाब से बोनफायर जलानी चाहिए ना, करते हैं व्यवस्था। स्पेल है अपने पास। भाई कितने भयंकर भाई, जंगल में चाय पीने का मजा कुछ और ही है। भाई सोचा था कभी तुम जंगल में आके चाय पियोगे, आने का ही नहीं सोचता है क्यों? यहाँ का एनवायरनमेंट मतलब डिफरेंट ही है यार, डिफरेंट ही रहता है भाई, थोड़ा सा डरावना रहता है यहाँ का। मतलब सुनसान अजीब सा अलग लग रहा है। हाँ भाई लोग चाय चाय तो अपनी बन चुकी है बढ़िया, अभी अब्बू भाई को चाय पिलवाते हैं बढ़िया। लो अब्बू भाई सबसे पहले तुम पियो। भाई हम लोग यहाँ पे दूध की बेकार नहीं पालते हैं यार, डायरेक्ट बढ़िया काढ़ा बनाते हैं। कैसी लग रही भाई? थोड़ी गर्मी भी आ गई है दिन में, हाँ। अच्छी लग रही है, रखने में दिक्कत होती है। पियो तो फिर बढ़िया लग रही है तो। गरम है भाई। गरम है? हाँ ठंडी करके पी लो। मेरे को यार भाई अजीब सा लग रहा है, क्या
कैसा अजीब लग रहा थोड़ा हेजिटेशन सी हो रही है? अच्छा अच्छा, हाँ ठीक है हम समझ गए। हेजिटेशन सी हो रही है। अच्छा नहीं, जंगल में पहली बार आते हैं तो लगता है आई केम फर्स्ट टाइम इन फॉरेस्ट। हाँ हाँ सही है भाई। थोड़ा बहुत हमारा भाई इंग्लिश की थोड़ी सी क्या कोचिंग ले रहा है, तो वो बोलने की कोशिश करता है। कोई दिक्कत नहीं, बोलते जा भाई, यहाँ पे सब लोग समझ जाते हैं। हाँ यहाँ में से कोई जानवरों का जानवर तो नहीं? अरे जानवर का इतना डर है अब्बू भाई, कुछ पूछो मत। हमको 3 बार यहाँ पे वो क्या बोलते हैं टाइगर दिख गया है ना भाई राहुल, इसलिए तो थोड़ा खुले में लगाया है। एकदम पीछे से अटैक ना हो जाए, पता पड़े अपन सब खत्म। भाई यार डरवाओ यार। नहीं नहीं डरवा नहीं रहे। नहीं ऐसा मत करो यार, तुमने मतलब पहले बोला नहीं और अब फंस गया, जा सकता नहीं हूँ ना घर। बड़ी चाय कैसी लग रही है? अब क्या क्या बोलूं भाई, तुमने तो अंदर से ऐसी तैसी करवा दी है। क्या हो गया? अच्छा वो जानवर की वजह डर रहा है। तुम बोल रहे 3 बार मिलके मेरी पूरी चाय की फीलिंग खत्म हो गई। मैं मेरी कमर पड़ बात सही है का नहीं? भाई कोई पहली बार आओ जंगल और तू कह दे कि 3 से रह गए, चाय पी को शांति। चलो फाइनली चाय वाय तो पी ली है, अब कोई स्टोरी हो जाए अपने पास की कोई। अब्बू भाई आप पहली बार आए हो तो अपने पास का एक्सपीरियंस सुना यार, कुछ जो फील किया हो तुमने, जो कुछ है ऐसा तो बताइए यार। क्या बताइए? नहीं भाई, ठोकर बहुत खाई है जिंदगी में। अरे यार क्या बात कर रहे अब्बू भाई? क्या बात, क्या सही उसने मतलब मेरे साथ ऐसा किया है ना, मैं टूट गया ज़िंदगी में। मेरा ये सपना था कि मैं भी कुछ बड़ा करूँगा, पुलिस ऑफिसर बनूँगा, कुछ IAS MIAS कुछ बड़ा करूँगा। ठीक। लेकिन उसी पर्सनल लाइफ में मेरी, मैं जो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा था उसी बीच एक लड़की आई। ओह माय गॉड भाई बद्री मजाक नहीं यार। सॉरी गाइस, मेरे को थोड़ी हंसी आ गई थी, इसका आप नहीं रखना। चलो भावुक हो जाएंगे यार। नहीं हाँ भाई सुना। नाम इसी का था। इसी का? ओह माय काफी गॉड अच्छा नाम था अब्बू भाई। तो मैं सुबह अपनी पाठ पूजा करके निकलता था मॉर्निंग में। तो एक बार वो मुझे मिली, तो मैं तो बहुत नॉर्मल बंदा था, मेरे को मतलब अपनी पर्सनल लाइफ से मतलब था और किसी से मतलब ही नहीं था, और मैं मतलब लड़कियों की बहन की तरह ट्रीट करता था। हाँ अब्बू भाई आप हो नेचर आपका थोड़ा सा अम्बन तो है। वो आई और मतलब मुझसे बात करने लगी ऐसे ही एज अ फ्रेंड, पूजा करने फ्रेंड की तरह। और वो एक दिन बोलने लगी तुमसे मैं एक बात बोलूं। मैंने बोला क्या? तो बोलने लगी मैं तुमसे प्यार करती हूँ। हंसने लगे यार, ये लोग हंस रहे हैं यार, सुनते नहीं है यार भाई। वही तो स्टोरी में सॉरी भाई मैं मजाक नहीं कर रहा। नहीं अब्बू भाई नहीं। सॉरी यार अब्बू भाई, सॉरी यार। तेरी का नहीं। भाई लोग चाय बनाए हुए टाइम कुछ ज़्यादा हुआ है, हम लोगों ने भी थोड़ी बातें चीतें कर ली तो टाइम ज़्यादा हुआ है। अभी चावल बनाते हैं बढ़िया। नहीं नहीं चना लिया महिला से तो गाड़ी पकड़ा तो दुकान वाले से बोलना पड़ेगा यार, ये चना दे दिए, चावल मांगे थे। किसी के मार्केट में भरता हूँ तेल तो तेल ही लग रहा है भाई। इसमें तेल कहाँ से डरता है? तेल डलता है यहाँ से। कुबरी भाई हाँ इसमें तेल कहाँ से डरता है? इसमें तेल नहीं डलता, इसमें इलेक्ट्रिक वो जलती है, चार्जिंग वाली है ये। इलेक्ट्रिक क्या डलती है? इलेक्ट्रिक क्या डलती है? इलेक्ट्रिक चार्जिंग क्या बोलते हैं उसको? वो डलती है चार्जिंग। क्या भाई चार्जिंग नहीं बोलते, इलेक्ट्रिक साइकिल बोलते हैं उसको। इलेक्ट्रिक साइकिल डलती है इसमें। हाँ इलेक्ट्रिक साइकिल क्या होता है? अभी ढरका के देख लो इसको। चलो टाइम कितना हुआ? 7:17 7:19। जंगल तो ये काफी सुनसान लग रहा है। माहौल जंगल में सुनसान ही होता है अब्बू भाई, इसलिए तो जंगल में हम लोग कैंपिंग करने आते हैं
ये दुनिया भर की चेंचे पेंपे से फ्री हो जाते हैं यहाँ पे आके, समझते हो। कहाँ चली गई भाई। सही बोल रहा है बद्दी भाई, जिंदगी का सुकून तो जंगल में ही। जंगल में ही है भाई, नो पॉल्यूशन। अब्बू भाई इतना बड़ा चक्कू था यार मेरे पास, वो एक कैंपिंग में घूम गया, दिमाग खराब हो गया कसम से यार। उसने से क्या चलती फट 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 इस दरार में घुस गया, दरार में कैंपिंग में चला गया, भूल गया उसको, जिसको मिला वो गया भाई साहब के चक्कू में। हाँ यार कैंपिंग में करना कितना अच्छा है यहाँ पे लगा मैंने मतलब लिंगा के साथ उसे ये बात नहीं लग रहा है कुछ और लगा रहा है अभी यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ मेरी बात सुन फोकस करो मेरी बात। हाँ वो करना है तो अपन जैसे क्या पता है राइस गाइस। हाँ वो गाइस चाव चाव या बस बिया केम फ्रॉम मिडिल बिया काले ऑफ दिस राइस चाव चाव भाई कर दो मैं तेरा समय सब जाम कर लेगा। हाँ काम कर लो फिर अपन इसमें ये डाल देंगे वहाँ पे। हाँ भाई मिक्स कर लो। तीन को आ चलता है पैसा तुम लो मसाले का उड़ा उड़ा डाल बस उड़ा उड़ा। हाँ ठीक नमक डालो कम ठीक है वही बोल रहे हम ठीक है। अरे भैया खबर दी हम ठंड में लगा दी। बढ़िया भाई, प्याज अच्छे बढ़िया तरीके से सीखी जा रही है। मसाला भी भाई हो ही जा रहा है, बस 5 मिनट में जो भूख लग रही है ना। भाई चावल यार थोड़े से बिखर नहीं पाए यार, चिपक गए हैं भयंकर वाले। भाई लोग खाना अपना रेडी हो गया, सब लोगों को देते हैं बढ़िया। आप मजा आया यार, थोड़ा सा यार बस चिपक गए हैं चावल भयंकर वाले। लो अब्बू भाई खा के देखो, रही है खुशबू अच्छी आ रही है। हाँ बढ़िया लग रहा है। नमक कम है क्या? इसमें पानी उठाओ भाई, मैं इसमें ही खा लेता हूँ। नमक कम है भाई, और हमारे पास नमक है नहीं, तो देखते हैं अभी। नमक है थोड़ा सा है, बढ़िया है नमक होता है। मैं
थोड़ा सा नमक देगा माफ करना लोग बढ़िया रहना उनका वो है बढ़िया लगा मजा आता है खाने में मेरे को थोड़ा शक्कर के साथ अच्छे लगते हैं और रखें बढ़िया ready मजा आता है ना बुए मुझे खाने में मजा आता है थोड़ी बारिश हो रही है और तीन से भी मुझे बड़ी अच्छी है भाई लोग बढ़िया खाना खाने के बाद अपन लोगों ने बॉनफायर जला लिए थोड़ा सा तापते हैं बढ़िया जैसे ये बढ़िया भाई मज़ा आता है यार खाने के बाद ठंड बहुत ज़्यादा लगने लगती है ना हाय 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 बढ़िया अभी वो वाला मौसम है कि रात में ठंड हो जाती है और दोपहर में फिर गर्मी लगती है कैंप के अंदर अब ये 2-3 महीने बहुत बेकार निकलने वाले हैं इसके बाद आती है बरसात फिर देखो मज़े बरसात में कैंपिंग के अब्बू भाई क्या मज़े होते हैं यार कसम से यार अलग ही फीलिंग है बरसात की तो बढ़िया कैंप के ऊपर पानी गिरता है अपन अंदर सो रहे हैं तगड़े वाले मजे ठंडक आती है इतना अच्छा लगता है हाँ मॉर्निंग टाइम में लगता है अच्छा। अरे उस टाइम अरे नाइट मॉर्निंग। में बहुत अच्छा लगता है बारिश हो रही हो बाहर अंदर हम लोग बैठे क्या आग जल रही है यार बढ़िया मज़ा आ गया लगा दो यार थोड़ी थोड़ी सी लकड़ी और लगा दो रंगते तुम्हें हाँ क्या मज़ेदार आग जल रही है यार कसम से मज़े आ गए अरे वाह खतरनाक आग जल रही है भाई एकदम तेज हो गई है ना बहुत तेज जल रही है भाई यार अभी रात के 11 बज चुके हैं खाना वाना से अपन लोग फ्री हो ही गए अभी बढ़िया सो लेते हैं यार काफी थक गए हैं दोस्तों जाओ सो जाओ काफ़ी ज़्यादा थक गए यार ये चैन लगा लेते हैं चैन लगा लो सबसे पहले चैन लगाते हैं भाई अभी भैया इससे ऐसा लगता है भाई अब्बू भाई अब कैसा लग रहा है ऐसा लग रहा है कि अपन घर हैं पहले ऐसा लग रहा है कि अपन घर हैं हाँ अब ऐसा लग रहा है कि हम घर अच्छा लग रहा है अब डर तो नहीं लगा हाँ अभी डर नहीं ऐसा लग लगता रहा है घर के अंदर ही अभी अच्छा लगता है कि हम क्या मतलब चार दीवार सी हो जाती है मतलब बहुत अच्छा सेफ्टी है चारों ओर से ऐसा नहीं लग रहा कि हम जंगल में ऐसा लग रहा है हम घर में हाँ बहुत मज़ा आता है अब्बू भाई इसमें सेफ्टी बहुत दी है सेफ्टी बहुत है हाँ एक लेयर ये है इसके बाद भी एक और लेयर है एक बूंद भी पानी नहीं आता इसके अंदर हाँ अगर सिर पंजा मारेगा तो भी इसका कुछ नहीं होगा शेर ने पंजा मार दिया ना